दुल्हन इंतजार में होगी, दुल्हा बनना भूल गया। या पूरे बदन में हल्दी लगा लेता हूँ। या बड़ा ठंडा है पानी तो पैंट पहनता हूँ। मेरी प्यारी लाल शेरवानी। नकली पैसों का हार पहनता हूँ। खंजर भी रखा हूँ ना। बन गया दुल्हा, बस लास्ट परफ्यूम। हेलो, तुम्हारी शादी कैंसिल। क्यों ससुर जी? तुम्हारा सब्सक्राइबर कम है। नहीं, सब सब्सक्राइब करते हैं ना। अरे करो ना।